मित्रों, भस्त्रिका प्राणायाम करते समय हाथ में ज्ञान मुद्रा लगा लेनी चाहिए, हाथों को घुटने पर रख लेना चाहिए, सिर, कमर और रीढ़ की हड्डी बिल्कुल सीधी रहनी चाहिए, सांस को पूरा डायाफ्राम तक भरना चाहिए, यानी कि ऊपर वाले छाती तक पूरा, गले तक पूरा भरना चाहिए और ऊपर से ही खाली करना चाहिए। पेट का इसमें कोई इस्तेमाल नहीं किया जाता है, यानी कि एब्डोमिनल रेस्पिरेशन इसमें नहीं होता है कपालभाति की तरह से। केवल भस्त्रिका में ऊपर फेफड़ों को ही भरते हैं और फेफड़े से ही हवा को बाहर फेंक देते हैं। प्रायः हम देखते हैं कि सभी को सर्दी, जुकाम, कफ, नज़ला, बार बार छींकें आना और मौसम के बदलने पर बार बार वायरल का हो जाना, ये एक आम बात हो गई है। तो इसमें ये जो भस्त्रिका प्राणायाम है ये विशेष लाभकारी है।